ये कॉकटेल के पट्टे सेल्फ हो चुके हैं माशाल्लाह से। आप साइज़ देखें, इनका ज़बरदस्त साइज़ है। और इनका क्राउन देखें, और माशाल्लाह इनका क्राउन और साइज़ लेंथ बर्ड्स की आउट क्लास साइज़ है बर्ड्स का, ठीक है। और ये अभी सेपरेट किए गए पट्टे हैं और साइज़ माशाल्लाह से आप देखें इनका। और नेक्स्ट ये पेयर है कॉमन का, तो इसकी प्रोग्रेस दिखाते हैं आपको। ये कॉमन का पेयर है, तो माशाल्लाह इसकी प्रोग्रेस देखें आप। माशाल्लाह से एक अल्बाइनो, ठीक है, इनो का चिक्स है, 2 कॉमन के हैं, ठीक है। और माशाल्लाह फीड आप चेक करें, और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा पेयर है ना, प्लकिंग और फीड भी अच्छी करा रहा है, ठीक है। ज़बरदस्त प्रोग्रेस है। तो चलते हैं नेक्स्ट पेयर की तरफ खुद। तो शेड भी आपको साथ दिखा देता हूँ। माशाल्लाह से शेड आप देखें, बहुत ही ज़बरदस्त शेड है, ठीक है। और केजेस का साइज़ बहुत ही आउट क्लास है, ठीक है। और माशाल्लाह ये इनो का पेयर है, तो माशाल्लाह से इसकी 5 एग्स आए हुए हैं, 4 फर्टाइल हैं, ठीक है। ये इनो का पेयर है। और नेक्स्ट ये कॉमन वाइट का पेयर है, तो इसकी भी चेक करते हैं प्रोग्रेस क्या है। तो माशाल्लाह इसकी भी लेंग आई हुई है, माशाल्लाह सेकंड क्लच सब बर्ड का चल रहा है, ठीक है। माशाल्लाह बर्ड का साइज़ देखें आप। तो नेक्स्ट आगे चलते हैं। माशाल्लाह से ये पेयर है, ठीक है, कॉमन का। और माशाल्लाह इसकी भी लेंग आई हुई है। माशाल्लाह से नेक्स्ट आगे आ जाएं जी, ये पेयर है, ठीक है, इसकी भी लेंग आई हुई है।